6.4 लाख करोड़ रुपीस, द मदर ऑफ ऑल एविएशन डील्स। टाटा ग्रुप जिसने रिसेंटली एयर इंडिया को टेक ओवर किया, उन्होंने ऑर्डर प्लेस किया 470 प्लेन्स का फ्रॉम एयरबस एंड बोइंग। ये अब तक का वर्ल्ड का सबसे बड़ा एविएशन डील है, जिसकी कंबाइंड वैल्यू इज अराउंड $80 बिलियन यानी 6.4 लाख करोड़ रुपीस। यूके पीएम ऋषि सुनक और यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडेन भी इस डील से काफी खुश है, क्योंकि ये डील बहुत सारे जॉब्स क्रिएट करेगा। इस डील से टाटा ग्रुप भी रेडी है इंटरनेशनल और डोमेस्टिक मार्केट में अपने कॉम्पिटिटर्स को तगड़ी टक्कर देने के लिए। ऐसी और अमेजिंग वीडियोस के लिए मुझे फॉलो कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको लगता है टाटा ग्रुप एयर इंडिया को दोबारा से एक रिस्पेक्टेबल एयरलाइन बना पाएगा।